रॉयल जेली। आपने ये तो सुना होगा कि मधुमक्खियां छातों में शहद बनाती हैं, लेकिन मधुमक्खियों के छातों में रॉयल जेली भी बनाई जाती है, जिसे खास तौर पर रानी मधुमक्खी के लिए बनाया जाता है और इसे वर्कर मधुमक्खियां बनाती हैं। इसी को खाकर रानी मधुमक्खी बाकी मधुमक्खियों से ज्यादा बड़ी हो पाती है और कहा जाता है कि इससे मधुमक्खियों की उम्र भी बढ़ जाती है। इसी वजह से रॉयल जेली मार्केट में काफी ज्यादा महंगी है। अब यहाँ तक वीडियो देख ली है तो फिर वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए।